हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल कस ब्लॉग। आज के इस वीडियो में अपनी बाइक का ब्रेक पैड चेंज करेंगे, जो कि आप घर पे ही कर सकते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ब्रेक पैड आप घर पे कैसे चेंज करें। बिल्कुल ईजी है, मैंने एक बार चेंज भी किया हुआ है। आप बाइक को स्टैंड पे लगा लीजिए आप, या फिर आप ऐसे भी चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी मैं आपको ब्रेक पैड चेंज करना सिखाता हूँ, कैसे ब्रेक पैड चेंज करते हैं। सबसे पहले सेफ्टी पिन को निकाल लेते हैं। सेफ्टी पिन निकाल लेते हैं। और उसके बाद ये इधर से पुश करेंगे, ये रॉड निकल जाएगी। इस रॉड को निकाल लेंगे। इसे थोड़ा सा इस साइड पुश करेंगे, पिस्टन थोड़ा सा लूज होगा। ब्रेक पैड आके बाहर आ जाएंगे। ये रहे आपके ब्रेक पैड। अभी तो चल जाएंगे, फिर भी मैं चेंज कर देता हूँ, काफ़ी घिस गए हैं। ये BMW के ओरिजिनल ब्रेक पैड है। जो कि मुझे 1310 का मिला था। इसके प्राइस कम ज़्यादा होता रहे। एक बार मैंने 1430 रुपये का ख़रीदा था। ये नए हैं और ये पुराने, कितना अंतर है भाई दोनों में। ब्रेक पिस्टन को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। अंदर डस्ट वगैरह रहती है, कार्बन वगैरह जम जाता है। थोड़ा सा डिस्क पे भी मार दीजिए। कपड़े से डिस्क को अच्छे से पूरे ऐसे क्लीन कर लेंगे। ब्रेक पैड को इसको ऐसे अंदर डाल दीजिए इस तरीके से। थोड़ा सा पिस्टन पीछे करना पड़ेगा। अब इसे लगाते हैं। रॉड को लगा देते हैं।